प्रेजेंट टीचर। हेलो चैंपियंस, आज हम लोग क्लास यूकेजी में चैप्टर 11 साउंड ऑफ डबल ओ में नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? राइट द राइम ऑफ द वर्ड। मीन्स जो वर्ड दिया गया है इस वर्ड का क्या करना है? राइम राइट करना है। अब राइम क्या होता है स्टूडेंट्स? तो राइम दैट मीन्स फर्स्ट लेटर सबका क्या हो? डिफरेंट हो और लास्ट लेटर सबका सेम हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे कहते हैं राइम। अंडरस्टूड? अब स्टूडेंट जो वर्ड दिया गया है इसका राइम वर्ड आप राइट करोगे। तो बताओ स्टूडेंट क्या करेंगे हम लोग? फर्स्ट वर्ड है MOON, मून। और मून का क्या होगा स्टूडेंट? सोचो और बताओ। मून स्पून या नून दोनों हो सकता है। तो हम लोग को जो मन करेगा वो राइट कर सकते हैं। नून भी हो सकता है और स्पून भी हो सकता है। जो मन करे वो राइट करेंगे। चलिए मैं एक वर्ड यहाँ पर राइट कर देती हूँ। MOON, नून। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट? नेक्स्ट है BOOK, बुक। ऐसे ही फर्स्ट यहाँ का लेटर्स डिफरेंट होना चाहिए और लास्ट 3 लेटर्स सेम होना चाहिए। ऐसा वर्ड सोचो और बताओ स्टूडेंट क्या हो सकता है? हम लोग पिछले क्लास में स्टडी कर चुके हैं। बुक, हुक। क्या होगा? हुक। स्पेलिंग क्या होता है? HOOK, हुक। क्या राइट करेंगे? HOOK, हुक। नेक्स्ट क्या है? WOOL, वूल। वूल का राइम क्या होगा स्टूडेंट? सोचो बताओ। लास्ट फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट 3 लेटर्स सेम। सोचो बताओ कौन सा वर्ड राइट करोगे? वूल, कुल। क्या राइट करेंगे? कुल। COOL, कुल। अंडरस्टूड? नेक्स्ट देखते हैं क्या है? BOOT, बूट। फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट OOT सेम। ऐसा वर्ड सोचो और बताओ स्टूडेंट क्या राइट कर सकते हैं हम लोग? क्या होगा? बूट, रूट। क्या राइट करेंगे? रूट। स्पेलिंग क्या होता है? ROOT, रूट। चलिए राइट कर देते हैं। ROOT, रूट। नेक्स्ट क्या है? रूम, ROOM, रूम। फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट 3 लेटर्स सेम। ऐसा वर्ड सोचो और बताओ, फाइंड आउट करो क्या होगा? रूम, लूम। क्या होगा? लूम। स्पेलिंग क्या होगा? LOOM, लूम। LOOM, लूम। क्या है? मून, नून। बुक, हुक, वूल, कूल। बूट, रूट, रूम, लूम। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स जो वर्ड दिया हुआ था उसका हम लोग राइम राइट किए हैं और उसको समझे हैं। आई होप स्टूडेंट्स ये आपको राइमिंग वर्ड्स समझ में आ गया होगा। ओके स्टूडेंट, थैंक यू।